قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور دوستوں اور نوجوان ساتھیوں اور پردے میں مائیں اور بہنیں سب سے پہلے تو میں شکر ادا کروں گا اس اللہ رب العزت کا جس نے ہمیں اور آپ کو اس پاکیزہ محفل میں آنے کی توفیق عطا فرمائی پھر اس کے بعد شکر ادا کروں گا من حضرات کا جن حضرات نے اس محفل کو سجایا ہے سمارا ہے اور اس کے لیے محنتیں کی اور ان حضرات کا خصوصی طور پر جو مہمان اعزام باہر سے تشریف لائے ہیں خصوصاً حضرت مولانا طیب صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور حضرت مولانا منظر عالم صاحب ندوی دامت برکاتہ العالیہ جو ہمارے آج کے خصوصی مہمان ہیں اصل خطاب تو حضرت مولانا طیب صاحب دامت برکاتہ العالیہ کا ہوگا میں تو آپ حضرات کے سامنے چند منٹوں کے لیے آ گیا ہوں محترم دوستو آج کی محفل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منعقد کی گئی ہے یہ محفل کوئی عام محفل نہیں ہے یہ محفل کوئی دنیاوی محفل نہیں ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر منعقد کی گئی ہے تو بہت بڑی محفل ہے اگر اس میں ہم آئے ہیں تو ہماری نیت بھی درست ہونی چاہیے اخلاص بھی ہونا چاہیے کہ ہم جو باتیں یہاں پہ سنیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے اگر ہماری نیت درست نہیں ہے اگر ہمارے اندر اخلاص نہیں ہے کہ ہم آئے بیٹھے اور نیت کرنے کی یہ نیت نہیں کی ہے کہ ہم عمل کریں گے جو باتیں کی جائیں گی تو یہاں آنے کا کوئی فائدہ نہیں آنے کا جب ہی فائدہ ہوگا جب ہم عمل کی نیت سے سنیں گے اور ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے جو باتیں یہاں کہی جائیں گی ابھی آپ حضرات کے سامنے حضرت مولانا طیب صاحب دامت برکاتہ العالیہ آئیں گے جو مفصل آپ حضرات کے سامنے خطاب فرمائیں گے محترم بزرگوں اور دوستو یہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے جو بابرکت مہینہ ہے باسعادت مہینہ ہے اسی مہینے میں ہم سب کے آقا و مولا فخر دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے اور اسی ماہ مبارک کے اندر آپ نے دنیا سے پردہ فرمایا یہ وہ مبارک مہینہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے اندر آتے ہیں اس دنیا کے اندر آتے ہیں ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے ربیع الاول کے معنی ہیں پہلی بہار ربیع یہ زبان عربی ہے عربی زبان ہے جس کے معنی آتے ہیں بہار کے اور اول یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی پہلے کے آتے ہیں تو ربیع الاول پہلی بہار اور عموماً عرب میں جس ماحول میں اور جس موسم میں یہ مہینہ آتا تھا عموماً وہ موسم بہار کا ہوا کرتا تھا تو موسم بھی بہار کا اور مہینہ بھی بہار کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد بھی بہار ہے تو بہار ہی بہار ہر طرف ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے اندر بہار بن کر آئے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے ظلم و ستم عام تھا قتل و غارت گری عام تھی ظلمت ہی ظلمت تھی اندھیرا ہی اندھیرا تھا زنا عام ہو چکا تھا جھوٹ عام ہو چکا تھا قتل و غارت گری عام ہو چکی تھی شراب عام ہو چکی تھی زندہ لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے یہ رواج تھا گناہوں میں ڈوبے ہوئے تھے لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں تو یہ ساری برائیاں دور ہوتی جاتی ہیں اندھیرے چھٹ جاتے ہیں تاریکی دور ہو جاتی ہے ظلمت دور ہو جاتی ہے اور اجالا ہی اجالا ہوتا ہے ہدایت ہی ہدایت ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات ہر طرف نظر آنے لگتی ہیں یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनाकिब तो बहुत हैं, फजाइल तो बहुत हैं, उनको न बयान करके मैं आप हजरात के सामने ये बयान करना चाहता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर आए किन थे, मकसद क्या है। आज हमने मकसद को भुला दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का जो मकसद था, क्या वजह थी, क्यों आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात के अंदर, इस दुनिया के अंदर, उस मकसद को हमने भुला दिया। और चीज़ें जो ज़रूरी नहीं थी, उन चीज़ों को हमने दामन से बांध लिया है, उन चीज़ों पर हम अमल पैरा हो गए हैं, इसीलिए मुसलमान आज कामयाब नहीं है। क्यों? इसलिए कि मकसद तो उसने भुला दिया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को भुला दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस कायनात के अंदर आए तो एक मुसलमान के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप पर ईमान लाए, आपकी अजमत करे, आपकी तौकीर करे, आपकी मोहब्बत करे, और मोहब्बत ही नहीं सबसे ज़्यादा मोहब्बत करे। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नासी अजमईन, कि तुम में से कोई मुसलमान उस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता है जब तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपने वालिदैन से ज़्यादा, अपनी आल औलाद से ज़्यादा, तमाम लोगों से ज़्यादा ना हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पूरी कायनात के मुकाबले में सबसे ज़्यादा हो, अपनी औलाद के मुकाबले में सबसे ज़्यादा हो, अपनी जान के मुकाबले में सबसे ज़्यादा हो, ये ईमान कामिल की निशानी है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन, उसका ईमान कामिल नहीं हो सकता है जब तक कि मेरी मोहब्बत यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सबसे ज़्यादा ना हो जाए। और मोहब्बत भी काफ़ी नहीं है। आज हम मोहब्बत का तो नारा लगाते हैं। एक बेटा जब अपने बाप से कहता है कि मैं बहुत मोहब्बत करता हूं आपसे, लेकिन अगर बाप कहे कि बेटा एक गिलास पानी ले आओ और बेटा पानी न लाए, तो ये मोहब्बत किसी काम की नहीं है। बेटा कहे नहीं वालिद साहब, मैं तो आपसे बड़ा प्यार करता हूँ, बड़ी मोहब्बत करता हूँ, लेकिन पानी नहीं लाऊंगा, आपकी बात नहीं मानूंगा, तो ये मोहब्बत काबिले कुबूल हरगिज़ नहीं होगी। इसी तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम चाहे जितना दावा कर लें, चाहे जितने नारे लगा लें कि हम नबी के आशिके रसूल हैं, हम नबी से मोहब्बत करने वाले हैं, जब तक कि आपकी इताअत और फरमाबरदारी नहीं होगी, जब तक आपकी तालीमात पर अमल नहीं किया जाएगा, उस वक्त तक ये नहीं समझा जाएगा कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक हैं, सच्चे प्यारे हैं उनके और उनसे मोहब्बत करने वाले हैं। मेरे अजीजों, दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, तवज्जो देने की बात है, गौर करने का मकाम है कि आज हमने दावा किया है कि हम नबी से इश्क करते हैं, नबी से मोहब्बत करते हैं, ये हम जबान से कहते हैं या हमारा दिल भी उसके ऊपर राजी है। मोहब्बत का नारा लगाते हैं फजर की नमाज गायब, मोहब्बत का नारा लगाते हैं जोहर की नमाज गोल, मोहब्बत का नारा लगाते हैं असर की नमाज गायब, मोहब्बत का नारा लगाते हैं लेकिन मगरिब कहाँ चली गई पता नहीं, मोहब्बत का नारा लगाते हैं ईशा की नमाज नहीं पढ़ते, ये मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत उसी वक्त समझी जाएगी जब आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करेंगे। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया है कुरान मजीद में, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। जो चाहता है कि अल्लाह उससे मोहब्बत करे, जो भी ये चाहता है कि अल्लाह उससे मोहब्बत करे और उसके गुनाहों को बख्श दे, उसके गुनाहों को माफ़ कर दे, तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उससे फरमा दीजिए, फत्तबिउनी, मेरी इत्तिबा करो, मेरा कहा मानो, मेरी पैरवी करो, मेरी इत्तिबा करो, तब ये समझा जाएगा कि तुम नबी के आशिक हो, नबी से मोहब्बत करने वाले हो। जब ये होगा तो उसका नतीजा क्या होगा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि जो नबी की इत्तिबा करेगा, नबी की पैरवी करेगा, तो उसको इनाम में क्या मिलेगा, फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला उससे मोहब्बत करने लगेगा और उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी ज़रूरी और मोहब्बत के साथ इताअत भी ज़रूरी, फरमा बरदारी भी ज़रूरी कि हम मोहब्बत भी करते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत भी करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी भी करते हैं। वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू,
कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बात का तुमको हुक्म दे उसको अपना लो, और जिस बात से तुमको रोके उससे बाज आ जाओ। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क है। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम अमल के ज़रिए दिखा दें सबको, हम अमल के ज़रिए बता दें कि हम आशिके रसूल हैं, हम अमल के ज़रिए, किरदार के ज़रिए, अखलाक के ज़रिए, नमाज अदा करने के ज़रिए, रोज़ों के ज़रिए से, तिलावत के ज़रिए से, इबादात के ज़रिए से हम बता दें कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इदात करने वाले हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इताअत ही ज़रूरी है, बगैर इताअत के मोहब्बत कबूल नहीं है, बगैर फरमाबरदारी के मोहब्बत कबूल नहीं है, बगैर पैरवी के मोहब्बत कबूल नहीं है। जिस तरीके से उस बेटे के ये कहना कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ लेकिन पानी नहीं लाऊंगा, बिल्कुल इसी तरह आज मुसलमानों का हाल हो गया है कि मोहब्बत के दावे तो बहुत हैं, इश्क के दावे तो बहुत हैं, लेकिन जब फरमाबरदारी का नंबर आता है, जब इताअत और फरमाबरदारी की बारी आती है तो मुसलमान पीछे हट जाते हैं, नमाजें न जाने कहाँ चली जाती हैं, अखलाक न जाने कहाँ चले जाते हैं, किरदार न जाने कहाँ चला जाता है। मुसलमान आज जुए में डूबा हुआ है, शराब में डूबा हुआ है, झूठ में डूबा हुआ है, बुराइयों में डूबा हुआ है, न जाने कितनी बुराइयाँ हैं जिसमें मुसलमान मुलव्वस है। ये मुसलमानों के किरदार देख कर दूसरे भी शर्माते हैं, मुसलमानों के अखलाक को देख कर दूसरे भी शर्माते हैं, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इन चीजों को खत्म करने के लिए आए थे, इन चीजों को मिटाने के लिए आए थे। यह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद था कि पूरी कायनात के अंदर अगर इबादत हो तो सिर्फ अल्लाह की हो, अगर रसूल हो कोई आखिरी तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, और इताअत हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है हो, और बुराइयों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचाने के लिए आए थे, जुआ से बचाने के लिए, शराब से बचाने के लिए, सट्टे से बचाने के लिए। जो आजकल न जाने कितनी बुराइयां हमारे समाज में फैल चुकी है, मुझसे ज़्यादा आप जानते हैं कि कौन कौन सी बुराइयां हमारे समाज में और हमारी सोसाइटी में हैं, उनसे बचाने के लिए, उनसे रोकने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात के अंदर आए। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेहतरीन उस्वा है, बेहतरीन नमूना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के अंदर बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा है कि नबी ने कैसे ज़िंदगी गुजारी थी वैसे तुम ज़िंदगी गुजारो, नबी ने कैसे खाना खाया था वैसे तुम खाना खाओ, नबी ने कैसी शादी की थी वैसे तुम शादी करो। ये इश्क है नबी से, ये मोहब्बत है नबी से। आज हमारे घरों में वो बुराइयाँ हैं कि उन बुराइयों का नाम लेकर भी शर्म आती है कि उन बुराइयों को कैसे गिनाया जाए, उन बुराइयों को कैसे जिक्र किया जाए जो बुराइयां आजकल मुसलमानों में पाई जा रही हैं। और जब उनसे कहा जाता है, जब उनसे टोका जाता है तो उसका जवाब ऐसा आता है कि फिर इंसान खामोशी हो जाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का मकसद ये था कि जहालत खत्म हो जाए, तारीकी खत्म हो जाए, जुल्मत खत्म हो जाए, गुनाहों से पाक जिंदगी गुजारने वाले मुसलमान बन जाओ, नमाज कायम करने वाले तुम बन जाओ, अल्लाह की इबादत करने वाले बन जाओ, अल्लाह को राजी करने वाले बन जाओ। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेहतरीन नमूना, बेहतरीन आइडियल। सहाबा कैसे मोहब्बत करते थे, आज हम हैं मोहब्बत करने वाले। हम जरा सोचे कि सहाबे इकराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत करते थे, और सहाबियात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत करती थी। जज्बा था उनके अंदर मोहब्बत का कि कौन सी एक ऐसी बात हमें मिल जाए, कौन सा एक तरीक़ा मिल जाए जो हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार कर लें। उनको चैन नहीं आता था जब तक कि वो नबी की आदात को नहीं अपना लेते थे, जब तक कि वो नबी की सीरत को नहीं अपना लेते थे, जब तक कि वो नबी के अखलाक को ना अपना लेते थे, उनको चैन नहीं आता था। ये सहाबे इकराम थे, जो सहाबे इकराम भी हमारे लिए आइडियल है, सहाबे इकराम भी हमारे लिए नमूना है। क्यों? सहाबे इकराम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़िंदगी गुजारी है, आपकी सोबत उठाई है, तो उनको मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर क्या तरीक़ा अख्तियार किया है, तो वो जानते हैं, वो हमें बताएँगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत हमें करनी चाहिए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला
हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला तवाफ कर रहे हैं। तवाफ करते करते जब हजरे अस्वद के पास पहुंचते हैं तो उसका बोसा लेते हैं और ये कहते हैं, ये पत्थर, अय हजरे अस्वद, तू एक पत्थर है, मैं जानता हूं कि तू एक पत्थर है, न तेरे अंदर नुकसान पहुंचाने की सलाहियत है, न तेरे अंदर नफा पहुंचाने की सलाहियत है, मैं जानता हूं, लेकिन अगर मैंने अपने नबी को बोसा लेते हुए न देखा होता तो कभी तुझे बोसा ना लेता। क्यों? क्योंकि तू एक पत्थर है, लेकिन मेरे नबी ने बोसा लिया था, मेरे नबी ने उस पत्थर को चूमा था, इसलिए मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर रहा हूं, इस पत्थर को चूम रहा हूं। ये थे सहाबाए इकराम, ये था जज्बा उनके अंदर सुन्नत को अपनाने का, ये था जज्बा उनके अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत को अपनाने का। हजरत अली रजी अल्लाह तआला एक मरतबा वजू फरमा रहे थे, वजू का पानी बच गया, क्योंकि लोटे में वजू किया जाता था, बर्तन में वजू किया जाता था, आजकल की तरह वो माहौल नहीं था कि हमने बस नल खोला, टंकी खोली और वजू कर लिया, तो आप वजू फरमा रहे थे और वजू का पानी बच गया, तो आप खड़े हुए और उस बचे हुए पानी को पी लिया। किसी ने पूछा कि ये क्या किया, खड़े होकर पानी पी लिया, तो उन्होंने फरमाया कि एक मर्तबा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था कि आपने वुजू फरमाया था और वुजू के बाद जो पानी बच गया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी को खड़े होकर पिया था, इसलिए मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा करने की कोशिश की। ये सहाबा इकराम थे जो एक एक अदा को अपनाने के लिए तैयार रहते थे, अदा तो अदा, अपनी जान देने के लिए तैयार रहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पर। एक सहाबिया है हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया भी हैं, उनको इत्तला मिली कि उनके भाई का इंतकाल हो गया, बड़ी गमगीन हुई, शोक की हालत अख्तियार कर ली। जब 3 दिन हो गए तो खुशबू मंगवाई और जो घर में नया लिबास रखा हुआ था वो लिबास मंगवाया, खुशबू को लगाया और उस लिबास को पहना और फरमाया कि ना तो मुझे खुशबू की ज़रूरत थी, ना तो मुझे लिबास की ज़रूरत थी, लेकिन एक मौके पर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना है कि सोग सिर्फ 3 दिन तक जायज़ है, सिवाय उस औरत के जिसका शोहर इंतकाल कर जाए, उस औरत के लिए जिसके शोहर का इंतकाल हो जाए उसके लिए 4 महीने 10 दिन है, लेकिन अगर किसी और का शोक मना रही है, चाहे वो बाप हो, चाहे वो बेटा हो, चाहे वो भाई हो, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 3 दिन से ज्यादा किसी का शोक नहीं है, तो मैंने इस फरमान पर अमल करने के लिए इस खुशबू को लगाया है, इस कपड़े को पहना है, ताकि लोगों को पता चल जाए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है। इसी जरिए से, सहाबियात के जरिए से, सहाबा के जरिए से हम तक दीन पहुंचा है कि किस तरह सहाबा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक आदत को, एक एक हुक्म को, एक एक बात को हम तक पहुंचाया है। इसी तरह हजरत उम्मे आतिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनको इत्तला पहुंची कि उनके बेटे का इंतकाल हो गया है, उन्होंने भी शोक की हालत इख्तियार कर ली। जब 3 दिन हो गए तो उन्होंने भी खुशबू मंगवाई और नए लिबास मंगवाया और उसको ज़ेब-ए-तन कर लिया। किसी ने पूछा कि तुम्हारे यहाँ तो बहुत बड़ा गम है, बहुत बड़ा सोग है, ये क्या कर रही हो? तो फरमाने लगी कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि किसी का 3 दिन से ज़्यादा सोग नहीं मनाना चाहिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा बहुत ही ज़रूरी है, शोक से ज़्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी ज़रूरी है, इसलिए मैं लोगों को बताने के लिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म फरमाया था कि 3 दिन से ज़्यादा किसी का शोक मनाना जायज़ नहीं है, इसलिए मैं तरीका अख्तियार कर रही हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक अदा पर, एक एक तरीके पर, एक एक हुक्म पर सहाबी और सहाबियात अपनी जान देने के लिए कुर्बान रहते थे। ये थे सहाबा इकराम, उनकी जिंदगियों को हम पढ़ें, उनकी जिंदगियों को हम सुने, वो तरीका इख्तियार करें जो सहाबा ने बताया है, वो तरीका हम इख्तियार करें जो सहाबा ने इख्तियार किया था। सहाबा ने क्या इख्तियार किया था? वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करते हुए देखा, उस चीज को सहाबा ने कभी नहीं किया जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना हो या जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करते हुए ना देखा हो। आज इस बात की जरूरत है कि मुसलमान वो चीज़ अपनाएं
वो आदात अपनाएं, वो किरदार अपनाएं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार थे, जो सहाबे इकराम के किरदार थे। आज मुसलमानों के अंदर सबसे बड़ी कमी यही है कि वो सहाबा के तरीक़े पर नहीं चल रहे हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिताए हुए तरीक़े पर नहीं चल रहे हैं। आज हम खुशी तो मना लेते हैं, रबीउल अव्वल का महीना आया, हमने खुशी मना ली। क्या यह खुशी एक दिन के लिए है? क्या यह खुशी 10 दिनों के लिए है? क्या यह खुशी 12 दिनों के लिए नहीं है? नहीं नहीं, यह खुशी किसी एक दिन के लिए नहीं है, 10 दिनों के लिए नहीं है, 12 दिनों के लिए नहीं है, बल्कि ये खुशी तो 12 महीनों के लिए है। हम तो 12 महीने खुशी मनाते हैं। खुशी किस तरीके से? जिस तरीके से अल्लाह ने बताई, जिस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई कि 5 वक्त की नमाज हर मुसलमान पर फर्ज है। आप नमाज पढ़ के बताइए कि हम नबी के आशिक हैं, आप इबादत करके बताइए कि हम नबी के आशिक हैं, आप अखलाक को दुरुस्त करके बताइए कि हम नबी के आशिक हैं, आप अपने किरदार को दुरुस्त करके बताइए कि हम नबी के आशिक हैं, आप अपने चेहरे को दाढ़ी से सजा कर बताइए कि हम नबी के आशिक हैं, आप अपने लिबास को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला लिबास पहन कर बताइए कि हम आशिक रसूल और मोहब्बत रसूल में डूबे हुए। लेकिन ये नहीं होगा मुसलमानों से। मुसलमान तो खाली नारेबाजी में मशहूर है, मुसलमान तो खाली जबानी जमा खर्च में मशहूर है। ये नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम पर अमल करना चाहिए। मेरे दोस्तों, मैं बात खत्म करने जा रहा हूँ, असल खिताब तो हजरत वाला का होना है अभी। आज मुसलमानों का हाल ये है कि जब मुसलमानों के यहाँ शादियाँ होती हैं तो वो ऐसे तरीक़े अख्तियार करते हैं जो गैरों के यहाँ होते हैं। आज हमारे घरों के अंदर म्यूज़िक बज रही है, आज हमारे घरों के अंदर ढोल ताशे बज रहे हैं, और जब शादी का मौका आता है तो न जाने ऐसे कितने आमाल होते हैं जो मुसलमानों में नहीं, मुसलमान नहीं बल्कि इस्लाम में नहीं। मुसलमान तो अख्तियार किए हुए हैं, वो तरीक़े अख्तियार कर रहे हैं जो गैरों के यहाँ हैं, जो दूसरी कौमों के यहाँ तरीक़े अख्तियार किए जाते हैं, वो तरीक़े मुसलमान अख्तियार कर रहे हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की निशानी नहीं है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार और इश्क की निशानी नहीं है। अगर प्यार करना है तो आइए हम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम पर अमल करें, हम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाएं, किरदार को अपनाएं। ये मोहब्बत है, ये आपसे इश्क है, ये आपसे प्यार है। अगर हमने किरदार को ना अपनाया, अगर हमने अखलाक को ना अपनाया और उन इबादात को ना अपनाया जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंजाम दी थी, तो हम आशिके रसूल नहीं, हम मोहब्बत रसूल में डूबे हुए नहीं, बल्कि ये जबानी नारा है और जबानी जमा खर्च है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जो बातें मैंने कही हैं उस पर मुझे भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और आप हजरात को भी उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।